हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में देखेंगे कि स्टेयरकेस या सीढ़ी की वायरिंग कैसे किया जाता है। इससे पहले यदि आपने हमारे पेज को अभी तक फॉलो नहीं किया है तो कृपया फॉलो कर दें और इस वीडियो को एक लाइक दें। तो चलिए शुरू करते हैं। धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए। हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करना न भूलें ताकि आप हमारी नया वीडियो के अपडेट मिल सके। धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में।